हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं आप सबके साथ अपनी मम्मी के मैक्रोनी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत हमने बचपन में अपने टिफ़िन में लेके जाते थे। और आप लोगों में से मुझे ये ज़रूर बताना कि किस किस के साथ ऐसा हुआ है कि टिफ़िन में जब भी आप ये मैक्रोनी की अपनी मैक्रोनी लेके गए हो, वो टिफ़िन में आपको कभी मिली ही नहीं है मैक्रोनी। इनफेक्ट आपको पता नहीं हुआ, ऐसे ही मैं ना स्कूल में गई थी, तो मेरा टिफ़िन में ना बच्चों को पता नहीं कैसे चल जाता है कि मैक्रोनी आई है, और लिटरली वो इतना खा लेते हैं कि मेरे लिए ही नहीं बचती मैक्रोनी। और फिर मैंने साइड में मैंगो वो बनाया था, मैंगो शेक। और मैंगो शेक में आप देख सकते हैं कि मैंने मैंगो शेक बनाया और मैक्रोनी बनाई। और ये मैक्रोनी मैंने इसलिए बनाई थी क्योंकि जो मेरी बुआ की बच्ची है ना, वो आए थे, उन्होंने मुझे डिमांड करी थी कि दी आप प्लीज़ अपनी मम्मी जैसी मामी जैसी मैक्रोनी बनाना। तो मैंने बनाई अपनी मम्मी की रेसिपी से मैक्रोनी। और लिटरली अगर आप ये वाली रेसिपी से मैक्रोनी बनाओगे ना, आपको एकदम बहुत अलग ही लेवल का प्यार हो जाएगा इस रेसिपी से। और इतनी ईजी है ना, इतनी ईजी, बस बहुत ज़्यादा ईजी, और इतनी कि आप, और मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ, आप भी देखना कितनी टेस्टी बनी है मैक्रोनी। थैंक यू गाइस, वेलकम टू माय चैनल, प्लीज़